हेलो फ्रेंड्स, कल मैंने अपने लैपटॉप के लिए 3 किट्स ऑर्डर किए। आइए देखते हैं कैसा है ये तीनों किट्स। जैसे कि हम सब जानते हैं, अमेज़न की डिलीवरी आजकल बहुत ही फास्ट हो रही है, तो हम लोग अपना देखेंगे क्या है कैसा है। ये खोलना, आजकल तो पैकिंग बहुत अच्छी ही आ रही है। ये मैंने जो माउस ऑर्डर किया था, जो गेमिंग माउस है, लेनोवो का लीजेंड M200। देखते हैं इसको, यहाँ पे रख देता हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स हम लोग देख पा रहे हैं, माउस देखने में तो बहुत ही अच्छा दिख रहा है। जैसे कि हम लोग देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, इसकी क्वालिटी तो बहुत ही अमेजिंग है। आप बिलीव नहीं करेंगे क्या मेकिंग क्वालिटी है फ्रेंड्स। ये रहा लेनोवो का लीजेंड मॉडल का लैपटॉप माउस। और अब हम लोग अपने नए प्रोडक्ट की तरफ बढ़ेंगे, जो कि है रेड गियर का, क्या बोलते हैं, मैकेनिकल कीबोर्ड है फ्रेंड्स। इसकी ओपनिंग करेंगे आज हम। वाह, क्या प्रोडक्ट है, क्या डिलीवरी दिया है अमेज़न। देखिए फ्रेंड्स, इसके वायर की कैपेबिलिटी लैपटॉप में लगने के बाद तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, ये मैकेनिकल है और प्लस इसमें एलईडी लाइट्स है, जिसमें 8 मोड इफेक्ट्स हैं, जो कि अमेजिंग है फ्रेंड्स। ब्रिलियंट प्रोडक्ट। सेकेंड और हमारा लास्ट, ये ट्राइपॉड स्टैंड है एक तरह का, जो हमारा लैपटॉप रखने के काम आता है। तो इसकी मेकिंग क्वालिटी भी बहुत अच्छी है फ्रेंड। जैसे कि पता है ये प्लास्टिक का है, बट क्वालिटी में अमेजिंग है। इसे दबा के ऐसे पीछे की तरफ खोलने का है, इसमें कुछ ऐसा, इसको ऐसे रख के और इसके ऊपर हम अपना लैपटॉप रख सकते हैं और काम करने के लिए बहुत ही इजी है फ्रेंड्स। यही तीनों प्रोडक्ट जो मैंने कल ऑर्डर किए थे, आज डिलीवर हो गए, जो कि बहुत फास्ट है और प्रोडक्ट्स भी बहुत अच्छे हैं क्वालिटी में भी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, बहुत अमेजिंग है। थैंक यू अमेज़न।